तो कैसे हो आप लोग, उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो यहाँ पे मैंने कल ही पोल पे आपको पूछा था कि इंटेल के ऊपर वीडियो बनाओ कि AMD के ऊपर बनाओ। 58% लोगों ने मेरे को जवाब दिया था कि सर इंटेल के ऊपर 50,000 का पीसी बिल्ड लेके आओ जो होगा ग्राफिक कार्ड विथ ग्राफिक कार्ड होने वाला है। तो आज का वीडियो आपके ऊपर, आपने मेरे को सजेस्ट किया था कि सर एक बना दो वीडियो, तो आज का वीडियो 50,000 के ऊपर होने वाला है विथ ग्राफिक कार्ड और कोर i5 9th जनरेशन का यहाँ पे मैंने प्रोसेसर लिया है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस बात की जाए यहाँ पे मैंने प्रोसेसर लिया है कोर i5 9400K। बहुत अल्टीमेट प्रोसेसर है। प्राइसिंग के बारे में बताओ तो 12,000 से लेकर 12,500 रुपये तक आपको AMD कंप्यूटर्स पे अवेलेबल देखने को मिल जाएगा। अब भी बात करते हैं 6 कोर 6 थ्रेड के साथ आता है, मतलब गेमिंग के मामले में तो एक नंबर होने वाला है प्रोसेसर, और एडिटिंग के मामले में बहुत अच्छा होने वाला है। और अल्टीमेट प्रोसेसर 12,000 के हिसाब से सबसे बेस्ट प्रोसेसर यहाँ पे मैंने लिया है। अभी बात करते हैं मदरबोर्ड के बारे में। तो मदरबोर्ड की तरफ से यहाँ पे मैंने जो लिया है MSI का H310। आपको पता है कि बेसिक मदरबोर्ड है, इतना बेसिक है पर उसके अंदर M.2 SSD का आपको सपोर्ट भी देखने को नहीं मिलता, मतलब आपको SATA वाली SSD डालनी पड़ेगी। आपको पता है कि इंटेल न्यू प्रोसेसर निकाल रहा है तो अपने सॉकेट चेंज करता है मदरबोर्ड के। ये मेरे को इंटेल की माइनस पॉइंट लगती है। अपना AMD एक ही सॉकेट चलाता है M4 सॉकेट, तो AMD प्लस में जाता है। पर जो भी हो, ये मदरबोर्ड सबसे बेस्ट मदरबोर्ड होने वाला है इंटेल की तरफ से। तो बढ़ते हैं आगे। गाइस बात की जाए रैम के बारे में, तो रैम यहाँ पे मैंने क्रॉसर की वेंजेंस लिए आपको बताया कि इसकी प्राइसिंग अभी बहुत डाउन हो चुकी है रैम के बारे में। तो रैम के मैं प्राइसिंग के बारे में बताऊँ तो 8 GB की रैम ली है मैंने, और टोटल काम करती है 32 मेगाहर्ट्ज़ की रैम ली है, मतलब 3200 मेगाहर्ट्ज़ की रैम ली है और अल्टीमेट चलने वाली है। प्राइसिंग के बारे में बताओ तो 3,200 से लेके आपको 3,400 रुपये तक देखने को मिल जाएगी। पर आपके ऊपर है कि आप कहाँ से लेते हो रैम। अमेज़ोन से लेके तो अमेज़ोन थोड़ा आपको महंगा पड़ेगा, थोड़ा कॉस्टली पड़ सकता है। तो मैं आपको बोलूँगा कि आप लोकल मार्केट में ट्राई करना। तो बढ़ते हैं आगे। गाइस बात की जाए ग्राफिक कार्ड के बारे में, तो ग्राफिक कार्ड आपको अभी बताओ तो बहुत प्राइस ऐसे आसमान छू रही है। पर आपको एक जगह से ग्राफिक कार्ड मिल सकता है, वो है ऑफलाइन मार्केट में आप ट्राई करना। मैं तो बोलता हूँ दिल्ली चले जाना आप, तो स्पेशल पर दिल्ली चले जाना। मैं आपको बोल रहा हूँ, सजेशन आपको मैं दे रहा हूँ कि दिल्ली लेके चांदनी चौक मार्केट में आप ले सकते हो। यहाँ पे से मैंने ग्राफिक कार्ड लिया, मैंने लिया है 1650 4 GB का ग्राफिक कार्ड है। आपको मैं कंपनी बता देता हूँ, कलरफुल की तरफ से आपको ग्राफिक कार्ड देखने को मिल जाएगा। कलरफुल का मैं यहाँ पे आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि वो कम प्राइस में आपको अच्छी वैल्यू देता है। ऑफकोर्स Inno3D भी ऐसा ही है, आपके ऊपर आप कौन सा वैल्यू पसंद करते हो। 21,000 से लेके 23,000 रुपये के बीच में आप मार्जिन लगाए देना, उसके बीच में आपको 1650 देखने को मिल जाएगा। और मैं आपको बोल रहा हूँ, आप ये वीडियो 1 वीक के 2 वीक के बाद देख रहे हो तो पता नहीं क्या प्राइस चल रही होगी, पर हाँ अभी हाल फिलहाल ये प्राइस चल रही है 21,000 से लेके 23,000 रुपये तक आप ले सकते हो। पर हाँ Inno3D में जाना ना तो कलरफुल में जाना, दोनों ब्रांडेड कंपनी है, दोनों के अंदर आपको 3-3 साल की वारंटी देखने को मिल जाएगी। तो बढ़ते हैं आगे। गाइस बात की जाए पावर सप्लाई के बारे में, तो यहाँ पे मैंने पावर सप्लाई लिया है एंटेक का 450 वाट, मोर देन इनफ होने वाला है। ये सबसे बेस्ट पावर सप्लाई है, खुद मेरे पीसी में भी लगी हुई है। गाइस बात करें इसकी प्राइसिंग के बारे में, तो प्राइसिंग इसकी बहुत अच्छी रखी है, खाली 2,100 रुपये, मतलब 2,100 रुपये। बहुत ब्रांडेड पावर सप्लाई है एंटेक, आपको पता ही होगा कि अच्छी खासी पावर सप्लाई देखने को मिल जाती है। अब भी बात करते हैं कैबिनेट के बारे में, तो कैबिनेट यहाँ पे जो मैंने लिया है एंटेक का, आप ये जो NX200 देख ही सकते हो मेरे पीछे जो रखा हुआ है, आप उस पर भी जा सकते हो। पर हाँ यहाँ पे मैं एक फोटो ये भी दे रहा हूँ, आप ये भी ले सकते हो। आपके ऊपर 2-3 ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। 2,500 रुपये के अंडर आपको कैबिनेट लेने का है तो ये आपका 50,000 का पूरा पीसी बिल्ट होगा। आप ऊपर जाओगे 3,000 के तो 51,000 52,000 रुपीज़ तक आप चले जाओगे। अभी बात करते हैं स्टोरेज के बारे में, तो स्टोरेज यहाँ पे मैंने खाली हार्ड ड्राइव इंक्लूड की है, SSD यहाँ पे मैंने नहीं ली है, क्योंकि आपको पता है कि भाई स्टोरेज भी एक हिस्सू बन के रह गया है। मेन तो ग्राफिक कार्ड की वजह से हमारे पास इतने पैसे नहीं है, इतनी जगह नहीं है तो हम कर सके। तो आप समझ गए होंगे मैं क्या बोलना चाहता हूँ। इसके लिए मैंने हार्ड ड्राइव लिए स्टोरेज के लिए। 500 GB आपको 1,500 रुपये तक देखने को मिल जाएगी। मोर द इनफ है, हमारा पीसी कंप्लीट हो चुका है।
अभी आपके ऊपर है, आप कंपोनेंट कहाँ से लेते हो, कौन सी वेबसाइट से लेते हो, मतलब दिल्ली वगैरह से लेते हो तो ऑफकोर्स आपका 50,000 के अंदर बिल्ड हो जाएगा। तो कैसा लगा वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना, और वीडियो को लाइक करने, कमेंट सेक्शन आपका खुला हुआ, कुछ भी सवाल पूछ सकते हो, लेट तो लेट मैं आपको रिप्लाई करने की कोशिश कर दूंगा। तो टेल देम गुड बाय ने ऑलवेज टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, नहीं पढ़ना फीका, बाय।